ये वाला नहीं दिखाना भाई, आईफोन 14 है भाई 14 है ये। कलर अच्छा है। अरे मजाक कर रहा था, ये वो डमी है। डमी है ये। गाइस गिव अवे कर दे इसका, गिव अवे। गाइस इस वीडियो पे 2 मिलियन लाइक करवा दो, हाँ आईफोन गिव अवे पक्का। 13 ना आईफोन 13 करेंगे। आप में से किसी एक को मिल जाएगा पक्का। ये वाला नकली है, हम असली वाला करेंगे। आईफोन 13 ना, रियल मिलेगा, ये तो नकली है। इतने सारे फोन इकट्ठे कर रखे हैं देखो भाई ये वाला बहुत है, ये ROG वाला मेरे को सही लगता है। अरे वाह और भाई। ये फोल्ड वाला है। ये गेमिंग फोन है ना, हाँ ये गेमिंग। ये फोन प्रैक्टिकल है, फोल्डेबल। हाँ टाइम पास हो जाता है, बट हाँ मतलब यूज कर सकते कितने का है? 1,60,000 रुपए का टाइम पास फोन। हैं। बट लाइक बड़ी, जैसे किसी को टैबलेट और फोन किसी को बना लो, ये ऐसे मेट्रो में बैठो मूवी देखने का मन कर गया, भाई मूवी खोल ली। सब पे वीडियो बना ली। हाँ सब पे वीडियो बना ली। तो गाइस यहाँ पे इतनी सारी चीजें है ना, मैं दिखा देता थक जाऊंगा। तो आपको देखनी है ना, तो भाई इनके चैनल पे देख लेना। इतने सारे फोन करते क्या हो? हम टेस्ट करते हैं, कोई भी नया फोन आता है तो कंपैरिजन के लिए चाहिए होता है।